अस्सलाम वालेकुम सब्सक्राइबर्स, मैं आपका एवी फैट्स ब्लॉग्स। जैसा कि आपको पता है कि जब चूज़े निकलते हैं, मुर्गी के नीचे चूज़े बिठाते हैं, तो सबसे पहले उनको जो देना होता है खुराक, वो होता है गुड़ पानी में ऐसे डाल के। इससे ये है इनका हाजमा, इनके अंदर जो जरासीम्स वगैरह रह जाते हैं, थोड़े बहुत सिम्टम्स रह जाते हैं, इससे वो कई किस्म की बीमारियों से ना बचाया जा सकता है। सबसे पहली खुराक ये है पानी के अंदर। उसके बाद जो है ये पानी पिलाने के बाद आप जो है ना कोई भी खुराक दे सकते हैं, जैसे कि बाजरा, फीड, ये चीज़ें वगैरह, ठीक है। अगर कहीं दोस्त ये सोचते हैं कि बच्चा अंडे से निकलेगा तो वो ज़िंदा कैसा रहेगा, वो खाएगा कैसे, ऐसी कोई बात नहीं है। इनके अंदर जो है ना 24 घंटे तक ना अपना खाना ना मतलब डिज़र्व करने की ना वो होती है, खासियत रखते हैं ये। सबसे पहले इनको ये पानी, अब आपको मैं दिखाता हूँ मुर्गी और आपको दिखाता हूँ चूज़े, और आपको ये भी बताता हूँ ये कौन कौन से चूज़े हैं और किस किस मुर्गे के हैं। ये फीमेल है, ये फीमेल है जी जनाब। ये लो जी, पानी पियो फीमेल, तुम भी पानी पी लो आज, चलो शाबाश। ये मेरी ब्लू शामू की मुर्गी है, फीमेल है। इसके साथ ग्रे कलर का मैंने वो शामू मेल लगाया हुआ है। चलो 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 उधर। ये देखें जी गाइस, चिक्स हो जा थोड़ी देर के लिए। ये अभी अभी निकला हुआ बच्चा है, इसको मैं करके आया। इसने नहीं खाना खाने देना। ये इसके इस शामू मेल के ये बच्चे हैं, साथ इस शामू मेल के बच्चे हैं। उसके बाद वो एक सामने वाइट शामू है, इनको छोड़ देर यहाँ पे छोड़ते हैं। हम कर लेते हैं बच्चों को ज़रा सीधा। अच्छा जी, चलिए आओ जी बेटा जी, आप इधर। वे ये अभी ताज़ा फ्रेश जिसे कहते हैं ना, ये वो है। अभी इसने अपनी आंखें नहीं खोली, ये अभी निकला ताज़ा। इसको हम इधर ही रख देते हैं। चलो इधर आओ, पानी पियो। इनको ऐसे इधर रख देते हैं हम एक साइड पे पानी। ये भी 3 एग्स जो है ना वो भी फर्टाइल है, और उनमें से अभी निकला नहीं कोई भी बेबी। ये छोटे बेबी। ये एक प्योर ब्लू शामू जिसे कहते हैं ना, ये देखें माशाल्लाह सब भाई के। यहाँ मिले रख देते हैं एक साइड पे पानी, ताकि ये फीमेल खुद ब खुद जो है ना, इनको पानी अभी पीना नहीं आएगा, इनको इनकी माँ ही बताएगी कि पानी कैसे पिया जाता है। वो अब बाहर बोल रही है, उसको बोलते हैं चलो अंदर। चल अभी ओए बदतमीज, अभी बैठ जाएगी। हम चलते हैं बाहर। कबूतर भी हैं, टैडी, फिरोजपुरी, सियालकोटी, ये सारे आपको ना इनके भी क्या क्या मेडिसिन हैं, क्या क्या इनकी ब्रीड का बच्चे भी निकले हुए हैं। सियालकोटियों के भी निकले हुए हैं, रामपुरी के भी निकले हुए हैं। इसके इनका भी मैं आपको ना नेक्स्ट व्लॉग में ना सारा कुछ बताऊंगा। जिस भाई को शामू के चाहिए, ये शामू इसके बेबीज हैं साथ। उसके बाद ये वाइट शामू है, इसके बेबीज हैं। फिर साथ ये रेड है, 2 हो रहे हैं वाइट, वो मैंने रखे हैं अपने दोस्त की तरफ। वो भी आपको मैं ज़रूर बताऊंगा अगले ब्लॉग में। गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और कमेंट्स करें।